बोर हो रहा है, कुछ तो करना होगा। हाँ, भरत को बुला के हम लोग को तो चैलेंज करते हैं। चलो हेलो। हाँ भरत, हाँ आ जा घर पे खेलने के लिए, चैलेंज करने वाले हैं। हाँ ओके। हेलो गाइस, आज है रिपब्लिक डे, तो मैं अभी चैलेंज करने वाला हूँ भरत के साथ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अरे चैलेंज मैंने बोला था ना फोन पे। अरे छी, कितनी गंदी गंदी हरकतें कर रहा है। तेरी ऐसी की तैसी क्या कर रहे रे? आज का चैलेंज है कि ये नर्फ वॉर करके हम लोग ये एक भी गोली लगी किसको भी, एक ही गोली, वो आउट होगा। और ऐसे 3 मैच होंगे। और ये याद रख वरद, अभी ये एक जगह है छुपने की, ये है एक जगह छुपने की। 1 2 3 और रश करेंगे। द मैच स्टार्ट। तेरी ऐसे के तैसे, अरे पूरी तेरी के तैसे। गो। सो गाइस, आज के चैनल का विनर हूँ मैं, और ये भरत तो हार गया है बहुत बुरी तरह से। तो देखते हैं अब क्या विनर घोषित होगा। तो आज का विनर है, हम दोनों से उनको तो करेंगे। आज का विनर हूँ मैं। तो गाइस सब्सक्राइब करो, कमेंट में लिखो कि कौन जीता है, कौन हारा है, किसका अच्छा लगा आपको। तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो। बाय।